आइए आज हम मिलते हैं लीबर के सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर से जो आता है जर्मन इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी के साथ। क्लीन बैक। सो लीबर सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर में बैक साइड पूरा क्लीन रहेगा। इसका मतलब कंडेंसर अंदर आएगा, ना कि कंपटीशन की तरह बाहर। इसके फायदे क्या है? कंपटीशन में आउटसाइड कंडेंसर आता है जो कि ह्यूमिडिटी और डस्ट से एक्सपोज्ड होता है। सो इस उसका लाइफ बहुत कम होता है। लीबर में आपका कंडेंसर कॉइल अंदर दिया है जिससे वो डस्ट से प्रोटेक्ट रहेगा, ह्यूमिडिटी से प्रोटेक्ट रहेगा। सो डस्ट और ह्यूमिडिटी से प्रोटेक्ट रहने से उसका लाइफ लॉन्ग रहेगा। तीसरा बेनिफिट, इजी टू क्लीन। बाहर कंडेंसर कॉइल जो बेसिक कंपटीशन रेंज में आता है उसको बार बार क्लीन करने की जरूरत है। यहाँ पर आपको बैक साइड से कुछ भी क्लीन करने की जरूरत नहीं। सो ये बेनिफिट है क्लीन बैक का लीबर सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर में। थैंक यू।